नमस्कार दोस्तों। बात करते हैं आज एलर्जिक ब्रोंकाइटिस, एक ऐसी समस्या जो शायद हर घर में मौजूद है। अगर छोटे बच्चे हैं तो उनको सबसे ज़्यादा ये समस्या परेशान करती है। बदलते मौसम में आने वाली खांसी, ज़रा सा भी कुछ खाने पीने में चेंज हो तो खांसी आ जाना और बार बार नेबुलाइज करने की ज़रूरत पड़ जाना या फिर एंटीबायोटिक्स के कोर्स कर लेना। लोग त्रस्त हो जाते हैं इस बीमारी से और उन्हें कोई सलूशन नहीं सूझता। मैं कुछ सिर्फ 2 होम्योपैथिक दवाइयों का नाम आपको बताना चाहता हूँ जो बहुत अच्छा काम करती हैं। पहली मेडिसिन है ब्रायोनिया एल्बा, जिसको लिया जा सकता है दिन में 4 बार 200 पोटेंसी में, बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। और दूसरी मेडिसिन है रियोमैक्स क्रिस्पस, 200 पोटेंसी में, इसको भी लिया जा सकता है। ये 2 ही दवाइयाँ अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी आराम आ सकता है। धन्यवाद।